ये है बकरी एवं बकरों के लिए सर्दी खांसी के लिए घरेलू उपचार। इसमें मिलाया हुआ है सोंठ, हल्दी, मीठा, गोलकी, शहद, सबको पीस कर मिलाएं और मिला कर गोला बना के अपने बकरों को खिलाएं। 3 गोला 3 दिन तक एक गोला खिलाएं। घरेलू उपचार सर्दी खांसी के लिए बेस्ट एकदम। ये देखिए खाते हुए बहुत मज़े लेकर खाता है और टेस्ट भी इसका लाजवाब है, खाने में अच्छा लगता है इसीलिए। बस